सर्दी या जुकाम होने के बाद छींक आना काफ़ी आम होता है। कई लोगों को काफ़ी ज़्यादा छींक आती है जिससे वो परेशान हो जाते हैं। ऐसे में कई लोग अपनी छींक को आने से रोक लेते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसा करना आपकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है? तो आओ देखते हैं। दरअसल कुछ लोग नहीं चाहते कि ऑफिस या फिर लोगों के सामने वो जोर से छींक मारे, इसलिए वो अपनी छींक को रोक लेते हैं। अब बात करते हैं कि आगे छींक आने से रोकना क्यों खतरनाक हो सकता है। दरअसल जब हम खांसते हैं फिर छींकते हैं तो शरीर में दबाव होता है, फिर फेफड़े पर प्रेशर पड़ता है। ऐसे में अगर कोई छींक रोकता है तो ये दबाव 10 गुना ज़्यादा प्रेशर बढ़ाता है। ऐसे में शरीर के कमजोर हिस्सों में प्रेशर पड़ने से घाव हो सकता है। इससे कान और आंखों पर भी असर पड़ सकता है। यही वजह है कि हर बार छींक या फिर खांसी को रोकना खतरनाक हो सकता है। इसलिए अगर आपको छींक आ रही है तो आप रुमाल या फिर हाथ लगाकर छींक सकते हैं। खासकर शराब या सिगरेट पीने वाले लोगों के लिए छींक को रोकना खतरनाक हो सकता है। ऐसा करने से उनकी सांस की नली या फिर फेफड़ों पर असर पड़ सकता है।